अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग लाइफ इन यूएसए। तो आज हम चले हैं जी अपनी वीकली ग्रॉसरी पे, जो कि है वॉलमार्ट पर। तो जी इसके साथ ही हम होते हैं एंटर। वॉलमार्ट इज़ अ स्टोर लाइक पाकिस्तान में हमारे हाइपर स्टार है, एंड आई डोंट नो एनीथिंग एल्स द नेम। काफ़ी कन्वीनियंट है और बच्चे जी अपनी मर्सिडीज़ में सवार हो गए हैं ग्रॉसरी के लिए। किड्स आर ऑलवेज रेडी टू गो। सो जी आज मैं दिखाती हूँ कि हाउ आई डू द ग्रॉसरी एंड रीस्टॉकिंग माई फ्रिज हेयर, सम हेल्दी फूड एंड सम क्रॉसिन फॉर माई ब्रेकफास्ट, क्योंकि यहाँ पे नान चने और हलवा पूड़ी वाली ऑप्शन बिल्कुल नहीं है। सो आई गॉट सम ब्रेड, garlic bread, and when I will make this bread I will also record and show you how we do that. Some salad, some cucumber, healthy food. अच्छा, यहाँ पे हमारे जो है पाकिस्तान में हम चीज़ें खरीदते हैं, किलो दे दें, 1 किलो दे दें, आधा किलो दे दें। यहाँ पे ऐसा कोई सीन नहीं है। आपको एक भी चाहिए तो वो एक भी मिल जाएगी, आपको 10 चाहिए तो आपको 10 भी मिल जाएगी। डिपेंड्स ऑन हाउ मच क्वांटिटी डू यू वांट। इट्स नॉट लाइक 1 kg, 2 kg, 3 kg। सो दीज आर ऑल द थिंग्स। ये जी हमारा पोल्ट्री सेक्शन है यहाँ से, बट हम यहाँ से जो है वो मीट बाय नहीं करते बिकॉज दिस इज़ नॉट हलाल। उसके लिए हमें एक सेपरेट शॉप पे जाना पड़ता है, जो कि हमारे घर से बहुत दूर है, क्योंकि हलाल जो है, हलाल मीट जो है वो बहुत कम जगहों पे अवेलेबल होता है। तो हमारा पाकिस्तानी एक स्टोर है जो कि हमारे घर से बहुत दूर। समटाइम्स व्हेन आई विल गो देयर आई विल शो यू। सो जी आजकल ये रफल्स जैलिपिनो जो हैं वो आजकल मुझे बहुत पसंद आए हैं। सो हमने लिए अपने लिए ये जी है सारा स्नैक्स का सेक्शन, साथ में कुकीज़ हैं। तो इसके साथ ही चले हम आई एम गोना गेट सम बटर एंड क्रीम बटर फॉर माई सेल्फ टू पुट ऑन क्रॉसिन एंड मेरे नाश्ते के लिए। और कुछ बच्चों की कैंडीज़ हमने बाय की बिकॉज बच्चे तो कैंडीज़ के बगैर रह नहीं सकते। सो सम M&Ms। और जी यहाँ पे हम मैंगो को बहुत याद करते हैं। मैंगो तो हमें अवेलेबल नहीं है, तो हमने सोचा क्यों ना मैंगो जूस ही ले लिया जाए। तो जी देखें, आप वॉलमार्ट एक ऐसी चीज़ है यहाँ पे आपको हर चीज़ देखें, किड्स के टॉयज़, क्लोथिंग, एवरीथिंग, घर से रिलेटेड आपको हर चीज़ चाहिए। और औरतें जाएं ग्रॉसरी पे और कपड़ों वाले सेक्शन में ना जाएं तो ऐसा हो नहीं सकता। तो मैंने सोचा थोड़ा सा विज़िट करते हैं यहाँ पे भी कि हमें क्या मिल सकता है। तो बड़ी अच्छी क्लियरेंस लगी हुई थी यहाँ पे, जो कि बड़ी सरप्राइजिंग सी बात है कि मेरे हस्बैंड ने मुझे बताया। यूजुअली मर्द हज़रात ऐसी चीज़ें बताते नहीं होते। तो है, उन्होंने मुझे बताया, वो ऑलरेडी मेरे से पहले वहाँ जा चुके थे। तो वो मुझे कहने लगे कम हेयर के यहाँ पे अच्छे कपड़े मिले लगे हुए हैं और बड़ी कन्वीनियंट प्राइस पे। तो मैंने सोचा ओके लेट्स सी। सो आ गए हम उस सेक्शन में, तो वाकई में अच्छे अच्छे कपड़े लगे हुए थे और नॉर्मल रेंज थी। प्राइस भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी, कोई $10 का था कुछ। ये सिर्फ एक शर्ट जो थी वो $5 की थी। तो मैंने थोड़ा सा सर्च किया कि हमें क्या मिल सकता है। सो आई वाज कीप सर्चिंग और बच्चे खेल रहे थे। तो ये जी आ गई थोड़ी सी हमारी शॉपिंग। तो फाइनली मुझे ये एक जो शर्ट थी, ड्रेस टाइप शर्ट थी, वो मुझे पसंद आई। तो मैंने सोचा पहले उस कुछ और भी देख लें, और फिर मेरी बेटी को ये पसंद आ गया, आई लव मेकअप। सो हमने एक ये बाय किया एंड वी बॉट द अदर वन टू। डू यू लाइक द मेकअप वन अजय? Yes, this is my favorite. दिस इज योर फेवरेट वन? Oh, would you like to buy that? I want to more. I want to buy more. You want to buy These are more? all mine. Yes. लड़कियां जो Okay. है शॉपिंग पे बहुत खुश होती हैं, देख लें चाहे छोटी भी है। Oh, शुरू से एक you want to check this one too? नेचुरल चीज़ होती है कि जी शॉपिंग और मेकअप एंड ऑल दैट स्टफ जो है। खैर एक वो मुझे पसंद आया और एक मुझे ये बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसको बाय करें, जो कि बहुत ही कन्वीनियंट प्राइस पे था। एक हमें मिला कुछ $9 का और एक हमें कुछ मिला कुछ $5 का। सो हमने सोचा ये बैग्स भी चेक करते हैं। खैर एनीवेज वो तो हमें कन्वीनियंट नहीं लगे। सो अ लिटिल हाई फ्रॉम माई साइड। और हम चले जी अब नेक्स्ट की तरफ, और सामने ही था जो कि टॉय सेक्शन, जिससे हमने जल्दी जल्दी से कार्ड को भगा दिया बिकॉज माई किड्स गॉट अ लॉट ऑफ टॉयज़ फ्रॉम द बर्थडे एंड ब्लैक फ्राइडे जो था रिसेंटली। तो मुझे कुछ घर के लिए चाहिए थे कर्टन्स और ब्लाइंडर्स, बिकॉज यहाँ पे जो है वो ठंड बहुत ज़्यादा होती है। तो कुछ जितना आप अपनी विंडोज़ को कवर रखेंगे उतना आपका घर जो है वो गर्म रहेगा।
तो कुछ ब्लाइंडर्स और कर्टन्स मुझे चाहिए थे, तो आई वाज चूजिंग कि कौन सा लिया जाए। पहले मुझे ये ब्राउन वाला पसंद आया, देन आई पुट इट बैक, नो ये बिल्कुल ही सिंपल सा है। तो उसके बाद मैंने इसको चेंज किया। इसमें 3 कलर्स थे, तो आई थॉट कि दिस वन वी शुड बाय। उसके बाद जी 2-3 दिन पहले ऐसा हुआ कि मेरे जो ब्लेंडर साहब थे वो हो गए शहीद। तो मैंने सोचा कि हम इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि मैं यहाँ से चूज़ कर सकती हूँ और हम उसको ऑनलाइन ऑर्डर करेंगे। बिकॉज जब आप ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं यहाँ यूएस में, तो आपको कुछ पॉइंट्स मिलते हैं आपकी वेबसाइट पर, जिस वेबसाइट से आप ऑर्डर करते हैं। तो दिस इज़ गुड। सो मैंने उसको चूज़ कर लिया कि मुझे कौन सा चाहिए, और अब मैं उसको ऑनलाइन ऑर्डर करूँगी ताकि वो घर पर भी आ जाए एंड आल्सो वी गेट सम पॉइंट्स। तो जी ये बाकी का स्टोर का थोड़ा सा विज़िट था। इसके साथ ही मेरी ग्रोसरी जो थी ऑलमोस्ट फिनिश हो गई, बिकॉज़ ग्रोसरी कोई इतनी खास नहीं है, बिकॉज़ वी हैव 4 फैमिली मेम्बर्स। और देखिए यहाँ पे अभी की जो है वो वैलेंटाइन स्टार्ट भी नहीं हुआ, नॉट इवन जनवरी, बट उन्होंने वैलेंटाइन डे के टेडी बियर्स, हार्ट एंड ऑल दैट। बट हमें इन चीज़ों से क्या लगे, हम तो शादीशुदा है। तो खैर इसके साथ ही टाइम हुआ जी हमारा जेब को हल्का करने का, तो हम आ गए हैं जी चेकआउट पर। तो बच्चे जो हैं एज ऑलवेज अपनी चीज़ें रख रहे हैं, मामा दिस एंड दैट, दिस एंड दैट। सो इट्स टाइम टू पे फॉर द थिंग्स। So we're almost done. Going back to home, and then I will restock my fridge and I will let you show. मौसम बहुत आज बाहर ठंडा था, एक बहुत फ्रीजिंग चिल जो है वो हवा चल रही थी। सो बहुत ठंड होने वाली है इसका मतलब। So that's it for the grocery. Now we are going back home and I'm gonna restock my fridge. So here it is. I'm gonna restock the fridge. हमें हर चीज़ जो है वो एटलीस्ट थोड़ी सी क्वांटिटी में ज़्यादा लानी पड़ती है, बिकॉज़ यहाँ पे ऐसा कोई सीन नहीं है कि अगर आपको आपका दूध खत्म हो गया है तो आप उसी टाइम भाग के जाके फटाफट सामने से दुकान है और आप अपनी चीज़ें खरीद लें। नो, ऐसा यहाँ पे कोई सीन नहीं है। आपको वीकली एटलीस्ट आपको वीकली ग्रॉसरी करनी पड़ती है, कि बिकॉज़ आप फ़ौरन आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपको कोई चीज़ चाहिए तो चलें जी अभी उसी टाइम ले आएँ। ना तो स्टोर्स ओपन होते हैं और ना ही यहाँ आपकी लाइफ इतनी बिजी है कि किसी के पास टाइम है कि जाके फ़ौरन से चीज़ें ले आए। तो एटलीस्ट हमें वीकली ग्रॉसरी करनी पड़ती है। अगर आप वीकली से ज़्यादा कम नहीं कर सकते, तो फिर भी ये हार्डली आपको इतना टाइम जो है एस्टिमेट रखना पड़ता है कि आप एटलीस्ट वीकली ग्रॉसरी करें। सो दिस इज़ माई वीकली ग्रॉसरी हॉल done for today. I hope you guys like my video. Please subscribe my channel, share, like and comment. I will see you in the next vlog. Till then, Allah Hafiz.